हेलो स्टूडेंट्स। आज पढ़ेंगे जॉन कीट्स के द्वारा लिखी गई कविता ए थिंग ऑफ ब्यूटी। ए थिंग ऑफ ब्यूटी इज ए जॉय फॉर एवर, इट्स लवलीनेस इंक्रीजेज, इट विल नेवर पास इन टू नथिंगनेस, बट स्टिल विल ए bower quiet for us, and a sleep full of sweet dreams, and health and quiet breathing. Therefore, on every morrow, we are wreathing a flowery band to bind us to the earth, spite of despondence of the inhuman dearth, of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and our darkened ways. Made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall. From our dark spirits, such the sun, the moon, trees old and young, sprouting a shady boon, for simple sheep, and such are daffodils. With the green world they live in, and clear rills that for themselves a cooling covert make, gainst the hot season the mid forest break, rich with a sprinkling of fair musk rose blooms, and such too is the grandeur of the dooms. We have imagined for the mighty dead all lovely tales that we have heard or read, and endless fountains of immortal drink pouring unto us from the heavens bring. डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग देख लेते हैं। थिंग ऑफ ब्यूटी, सुंदर वस्तु या दृश्य, ए ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट और आस्पेक्ट। जॉय फॉर एवर, जॉय मीन्स आनंद, फॉर एवर मीन्स हमेशा, सदा रहने वाला आनंद। लवलीनेस, ब्यूटी, चार्म, सुंदरता, आकर्षण। पास इनटू नथिंगनेस, टू डिसअपियर और बिकम मीनिंगलेस, मिट जाना, समाप्त हो जाना। बॉवर, शेडी प्लेस अंडर ट्रीज, पेड़ों की छांव वाला स्थान, वृक्ष या आश्रय। स्वीट ड्रीम्स, प्लीजेंट पीसफुल ड्रीम्स, मीठे सुखद सपने। रीथिंग ए फ्लावरी बैंड, फूलों की माला बनाना, धरती से जुड़ाव से प्रतीक है यहाँ पर। मेकिंग ए गार्लैंड ऑफ फ्लावर्स। डेस्पोंडेंस, डीप सैडनेस और डेस्पेयर, गहरी निराशा। इनह्यूमन, डर्थ ऑफ नोबल नेचर्स, लैक ऑफ गुड हार्टेड पीपल, अच्छे लोगों की कमी। ग्लूमी डेज, सैड और डार्क डेज, उदास दिन। ओवर डार्कन्ड वेज, लाइफ्स डिफ़िकल्ट और होपलेस पाथ्स, जीवन के अंधकारमय रास्ते। पाल, कवरिंग ऑफ सैडनेस, उदासी की चादर। शेडी बोन, ए गिफ्ट ऑफ शेड, छाँव का वरदान। रिल्स, स्मॉल स्ट्रीम्स, छोटी छोटी नदियाँ। कूलिंग कोवर्ट, ए कूल शेल्टर्ड प्लेस, ठंडी और छिपी हुई जगह। मस्क रोज ब्लूम्स, खुशबूदार जंगली गुलाब। ग्रैंड्योर ऑफ द डूम्स, नोबल और मैजेस्टिक आइडिया ऑफ डेथ, मृत्यु की भव्य कल्पना। माइटी डेड, ग्रेट पीपल हु हैव डाइड, महान व्यक्ति जो कि मर चुके हैं, महान मृत व्यक्ति। इमोर्टल ड्रिंक, इटर्नल स्पिरिचुअल जॉय, अमर आत्मिक आनंद। हेवंस ब्रिंक, एज ऑफ हेवन, स्वर्ग की सीमा या किनारा। अब हम कविता का हिंदी सारांश देख लेते हैं।
कविता ए थिंग ऑफ ब्यूटी में कवि जॉन कीट्स बताते हैं कि सुंदर चीज़ें हमारे जीवन में स्थायी आनंद और शांति का स्रोत होती हैं। ये सुंदर चीज़ें समय के साथ और भी मनमोहक लगती हैं और कभी भी अपने प्रभाव को नहीं खोती। सुंदरता हमारे मन को सुकून देती है, हमें निराशा और दुख से बाहर निकालती है। यह हमें हर दिन एक नए उत्साह के साथ जीवन जीने के लिए प्रेरित करती है। कवि प्रकृति की सुंदर चीज़ों का वर्णन करते हैं, जैसे सूरज, चांद, पेड़, फूल, डेफोडिल, साफ नदियाँ और फूलों से भरे जंगल। ये सभी चीज़ें गर्मी में छाँव देती हैं और मन को ठंडक पहुँचाती हैं। कवि यह भी कहते हैं कि महान व्यक्तियों की मृत्यु को भी हम एक भव्य और सुंदर घटना के रूप में देखते हैं। साथ ही हमने जो सुंदर कहानियाँ सुनी या पढ़ी हैं वे भी आत्मा को तृप्त करने वाली होती हैं। इन सब सुंदर चीज़ों को कवि एक अमर जलधारा के समान मानते हैं, जो स्वर्ग से निरंतर हमारे जीवन में सुख और शांति बरसाती है। अब हम कविता की व्याख्या देखते हैं। ए थिंग ऑफ ब्यूटी इज ए जॉय फॉर एवर। ए थिंग ऑफ ब्यूटी, जो सुंदर वस्तु होती है वो हमेशा के लिए आनंद का स्रोत होती है। कोई भी सुंदर चीज़, चाहे वह प्रकृति हो या कला, देखने वाले को हमेशा के लिए खुशी देती है। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेज, इट विल नेवर पास इनटू नथिंगनेस। उसकी सुंदरता समय के साथ बढ़ती है, वह कभी खत्म नहीं होती। सुंदरता न तो कम होती है और न ही समय के साथ मिटती है। बट स्टिल विल कीप ए बोवर क्वाइट फॉर अस एंड ए स्लीप फुल ऑफ स्वीट ड्रीम्स एंड हेल्थ एंड क्वाइट ब्रीथिंग। यह हमारे लिए एक शांत आश्रय देती है और जो मधुर स्वप्न होते हैं, सेहत तथा धीमी श्वास से भरी नींद प्रदान करती है। सुंदरता हमें मानसिक शांति देती है, जैसे एक ठंडी छाँव जिसमें हम चैन की नींद सो सकते हैं। Therefore, on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth। इसलिए हम हर दिन एक फूलों की माला बनाते हैं जो हमें धरती से जोड़े रखती है। हर दिन हम सुंदरता से जुड़कर जीवन से एक नया संबंध बनाते हैं। स्पाइट ऑफ डेस्पोंडेंस ऑफ द इनह्यूमन डर्थ, of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching। उदासी, नेक नियति और अमानवीय कमी, उदासीनता भरे और हमारे खोजने के लिए बनाए गए अस्वस्थकर और अति अंधकार भरे मार्गों के बावजूद, जीवन में दुख, बुरे समय और कठिनाइयों के बावजूद, यस इन स्पाइट ऑफ ऑल, फिर भी इन सब के बावजूद, सम शेप ऑफ ब्यूटी, सुंदरता के कुछ रूप, मूव्स अवे द पॉल, हमारे अंधकार रूपी आत्माओं, फ्रॉम आवर डार्क स्पिरिट, से पर्दे हटा देते हैं। सुंदरता हमें निराशा से बाहर निकालती है और नई ऊर्जा प्रदान करती है। Such the sun, the moon, trees old and young, sporting a shady boon for simple sheep, and such are daffodils, with the green world they live in and clear rills। जैसे सूरज, चंद्रमा, पेड़, चाहे वो पुराने हों या नए हों, भेड़ों के लिए छाँव देते हैं। डेफोडिल फूल और जो साफ नदियाँ हैं, ये सभी प्राकृतिक चीज़ें सुंदरता की मिसालें हैं। That for themselves a cooling covert make, against the hot season the mid forest break, rich with a sprinkling of fair musk rose blooms।
जो गर्मी से बचाव के लिए ठंडी छांव प्रदान करती है, और जंगल की झाड़ियों में खिले कस्तूरी गुलाब। प्रकृति गर्मी से राहत देती है और सुंदर फूलों से मन को भाती है। एंड सच टू इज़ द ग्रैंड्योर ऑफ द डोम्स वी हैव इमेजिन्ड फॉर द माइटी डेड। और उसी तरह शक्तिशाली लोगों की मृत्यु को भी हमने कल्पना में भव्यता दी है। मरने के बाद भी महान व्यक्तियों की यादें सुंदर और प्रेरणादायक लगती हैं। ऑल लवली टेल्स दैट वी हैव रीड हर्ड और रीड। सभी सुंदर कहानियाँ जो हमने सुनी या पढ़ी हैं, कहानियाँ भी सुंदरता और प्रेरणा का स्रोत होती हैं। एन एंडलेस फाउंटेन ऑफ इमोर्टल ड्रिंक पोरिंग अनटू अस फ्रॉम द हेवन स्प्रिंग। और यह सब एक अमृत की तरह है जो स्वर्ग से लगातार हमें मिलता है। सुंदरता एक अनंत दिव्य स्रोत है जो आत्मा को तृप्त करती है। कविता का मुख्य संदेश है कि सुंदरता कभी खत्म नहीं होती। यह हमें मानसिक, शारीरिक और आत्मिक सुख देती है और जीवन की कठिनाइयों से लड़ने की शक्ति देती है। धन्यवाद।